हे गाइस, वेलकम टू बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस, सुबह सुबह तो आपको दिख रहा मॉर्निंग का व्यू। तो चलो, ये रहा मॉर्निंग का व्यू, कितना प्यारा है। ये देखो विलेज का नज़ारा। और यहाँ मारुति की तगड़ी वाइब आती हुई और नहा धो के मस्त रेडी हो गए और अभी जाएंगे जॉब पे। तो चलो नीचे और जाएंगे। ये देखो सोसाइटी का व्यू हमारा कितना प्यारा। और वाहन दे उठा के चलते हुए काम पे। और ये रहा मस्त। और भाई तो सीधा भाई की तरह मेडिकल बैग और जाते हैं। यहाँ बाइक लगा, यहाँ काम करता हूँ, हॉस्पिटल में मैं डॉक्टर हूँ। चलो आपको दिखाता हूँ मेरा कैबिन। तो चलो, तो ये रहा मेरा कैबिन, यहाँ देखता हूँ। और ये मेरा कैबिन, पेशेंट को देखता हूँ मैं। और ये देखो भाई पबजी में लगा हूँ यार। और ये रहा इवनिंग के वो कितना प्यारा व्यू। और ये देखो बेली बिकते हुए सोसाइटी में और सनराइज। आई होप आपको ये लोग पसंद है तो लाइक करें और चैनल लाइक